आज हम आपको बताएंगे हायर की मैनुअल वॉशिंग मशीन के बारे में, जो वाशर कहलाता है, जो कपड़े सिर्फ वॉश करता है। ये हायर का लेटेस्ट 12 केजी की वॉशिंग मशीन है हायर की, और इसका मॉडल नंबर है 130-12-17। ये अभी रिसेंटली हायर ने लॉन्च किया है 12 केजी कैपेसिटी में। इससे पहले जो हायर का मॉडल आता था उसमें और इसमें डिफरेंस ये है कि इसका जो ढक्कन है, टॉप लिड, वो साथ जुड़ा रहता है, हाइड्रोलिक है। जो इससे पहले जो मॉडल आता था वो इस तरह ढक्कन उसका अलग हो जाता था, जिस तरह इसका ढक्कन अलग हो जाता है, लेकिन इसका जो है वो साथ जुड़ा रहता है। ये हायर का लेटेस्ट मॉडल है, 12 केजी इसकी कैपेसिटी है, 130-12-17 इसका मॉडल नंबर है। ये इसकी लुक है, जहाँ पे ये वॉश सेलेक्ट कर सकते हैं आप। इससे आप इसको स्टैंडर्ड में सिलेक्ट करना है, स्ट्रॉन्ग वॉश करनी है या जेंटल वॉश करनी है, ये इसमें फंक्शन है। उसके साथ साथ आपके पास ये भी इसका ऑप्शन है, अगर आपके जो दाग हैं वो ज़रा कम है वो तो लाइट में कर दें, मीडियम स्टेन्स हैं ज़रा गाढ़े हैं, अगर थोड़े से गाढ़े दाग हैं यानी कि जो सख्त होते हैं वो, उसमें ये होता है टफ़ स्टेन से ये यानी कि वॉश हो जाती हैं। ये एक इस तीन में ऑप्शन दी गई हुई है, और ये बज़र की भी इसमें ऑप्शन है, बज़र भी इसमें बजता है। अगर आपकी जब मशीन बंद होती है तो इसकी आवाज़ आती है अलार्म की कि ये बंद हो गई है मशीन अपनी, आपके कपड़े वॉश हो गए हैं। इसकी ये लुक की बात की जाए, उसके साथ साथ ये इसका टब है, 12 केजी का ये टब है, बड़ा टब है। इसमें आप कंबल वगैरह भी वॉश कर सकते हैं। फिर इसके अंदर ये फ़िल्टर लगा होता है, जिसमें आपके कपड़ों के, इस फ़िल्टर का पर्पस ये होता है कि जो कपड़ों के धागे होते हैं वो इसके साथ, जो डस्ट वगैरह होती है वो इसके साथ लगी रह जाती है, दोबारा कपड़ों में मिक्स नहीं होती, जिससे कपड़ों की बेहतर वॉश होती है। ये 12 केजी कैपेसिटी में इसका हायर का वाशर है जो लेटेस्ट आया है। इसकी वारंटी की बात की जाए तो ये 10 साल इसकी मोटर की वारंटी है और 1 साल इसकी इलेक्ट्रिक पार्ट्स की वारंटी है। और मोस्ट इम्पोर्टेंट कि इसकी जो कॉपर मोटर की बाइंडिंग है वो कॉपर है, कॉपर मोटर है। ये नहीं कि इसमें सिल्वर यूज़ हुआ, जो बेहतरीन लॉन्ग टर्म है, और ये रगड़ा खाने वाली मशीन है, अच्छी चलती है। ये 12 केजी की हायर की जो लेटेस्ट मॉडल है, इसके बारे में आज आपको बताया। उसके साथ साथ चलते हैं, ये 12 केजी कैपेसिटी में ज़रा बड़ी कैपेसिटी में, इसके साथ ये 8 केजी में आ जाती है हायर की। ये हायर का मॉडल है 80-60, और ये 8 केजी कैपेसिटी में सेम चीज़ है, सिर्फ कैपेसिटी इसकी 8 केजी उससे कम है। इसकी प्राइस की बात की जाए तो ये 22,000 तक की प्राइस में है, और अगर इसकी बात की जाए प्राइस की तो ये जो लेटेस्ट मॉडल 12 केजी में ये है 26,500 का। इसके साथ साथ बात करते हैं हम हायर का जो ड्रायर है। ये हायर का 6 केजी का ड्रायर है, कब से यही चलता आ रहा है, कंपनी यही बनाती है। ये 6 केजी कैपेसिटी में है, और यानी अच्छे तरीके से मार खाने वाला, ये रगड़ा खाने वाला ड्रायर है। ये साल चलता है, 10 साल इसकी भी वारंटी है, 6 केजी कैपेसिटी में है, और कपड़े ये जल्दी, इसकी रोटेशन तेज़ है, जल्दी ये ड्राई कर देता है। इसकी भी 10 साल वारंटी है। ये इसकी ओवरऑल लुक है। ये इसका जो ड्रम है ये अंदर से इस तरीके से, ये 6 केजी कैपेसिटी में आता है। इसकी भी 10 साल की वारंटी है, और ये हायर ब्रांड का। ये आज का आपको बताना था हायर की जो मैनुअल वॉशिंग मशीन, वाशर और ड्रायर के बारे में। आगे मज़ीद वीडियो ऐसे आती रहेंगी। थैंक यू, अल्लाह हाफ़िज़।